ये BBF पैनल बोलते हैं इसको। एक्सुलरी मोटर, जो रेलवे में जो एक्सुलरी का मोटर आता है उसको चेक करने के लिए आता है ये ड्राइव। ये रहा अपना ड्राइव 36 किलोवाट। ये रहा इसका, आज मैं वायरिंग इसका कंप्लीट किया हूँ। और ये रहा मेरा मोटर, RPM, फ्रिक्वेंसी, एम्पियर, वोल्टेज सब इसमें बताएगा आपको।